दुनिया की एक ऐसी पक्षी माँ जो अपने बच्चों को बचाने के लिए करती हैं ऐसे काम जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे। इस शिकारी सांप को ध्यान से देखिए जो घोंसले में पल रहे बच्चों को निगलने की कोशिश में है। लेकिन इसे नहीं पता है कि ये घोंसला बयावर नाम के एक बर्ड का है जो इस घोंसले को बनाते समय अपने हाई लेवल टेक्निक का इस्तेमाल करती है। दरअसल इस घोंसले का एंट्री पॉइंट उस जगह होता है जहां सांप जैसे शिकारी पहुंचने से पहले ही अपना बैलेंस खो देते हैं। और अगर शिकारी किसी तरह घोंसले के अंदर पहुंच भी जाए तो भी वे अंडे या बच्चों तक नहीं पहुंचेगा, क्योंकि इस घोंसले में दो जगह होती हैं। एक जिसका रास्ता नीचे से होकर जाता है जहां बच्चे सुरक्षित होते हैं, और दूसरी जगह पूरी तरह खाली होती है जो शिकारी का ध्यान भटकाने। दुनिया की एक